कुछ इनिशिएटिव को स्टेट गवर्नमेंट नहीं ले रहे हैं। केवल नवीन पटनायक को उड़ीसा में वोट चाहिए, डेवलपमेंट नहीं चाहिए, इसकी स्ट्रेटेजी उन लोग चला रहे हैं। इसके खिलाफ हमने आज असेंबली में आवाज़ उठाई कि सरकार इतना पैसा आया है स्टेट के डेवलपमेंट के लिए, यहाँ काम करो, दिल्ली मत जाओ, यहाँ जितना पैसा है उसका यूटिलाइज करो। हाँ, ये असेंबली में चर्चा किया जाएगा, इसको हम उठाए थे असेंबली में। इसका ये सीरियस मैटर है, इसलिए हमको इसको असेंबली में उठाए थे और हम चाहते थे कि स्पीकर उसको परमिशन दे चर्चा करने के लिए, लेकिन स्पीकर परमिशन नहीं दिया।